नमस्कार दर्शकों, आज हम फिर आपको लेकर आए हैं एक वनौषधि के पास। और ये वनौषधि नहीं, ये फल देने वाला पेड़ है जो कि हमारे मरुस्थल का सबसे अच्छा और सबसे मीठा फल देता है, वो है बेर। और बेर के बारे में जानकारी हमें इतनी तो ज़रूर है कि बेर मिलता है, और एक पीछे हमने कार्यक्रम बनाया था उसमें इसके पत्तों की, इसकी जड़ की जानकारी ली थी। और ज़्यादा एलोबरेट करते हैं और कुछ नई चीज़ें भी जानते हैं। इसके लिए हमारे साथ डॉक्टर लीलाधर जी लाटा, वैद्य लीलाधर जी लाटा हमारे साथ हैं। और आप राजस्थान सरकार के वनौषधि विशेषज्ञ के रूप में भी कार्य करते हैं, मास्टर ट्रेनर के रूप में भी कार्य करते हैं, और हमारे इस कार्यक्रम में विशेषज्ञ के रूप में तो आप हमेशा अपना समय देते ही हैं। तो मैं वैद्य जी से बात करूंगा। वैद्य जी, बेर का पेड़ हमारे पीछे है, क्या इसका लाभ है? एक आम आदमी घर पर बैठा हुआ एज ए चिकित्सक इसके पत्तों का, इसके जड़ का कैसे और इसके फल का क्या उपयोग ले सकता है? सभी को नमस्कार। आपकी रजा के अनुसार आज हम बेर पर बात करते हैं। बेर कटीला क्षुप होता है, अपने स्थानीय रूप से खूब पाया जाता है। पहले हम इसके पेड़ के संरचना की बात करते हैं। और प्रत्येक वार्ता में हम इस बात को लेते भी हैं कि हर एक पेड़ पादप क्षुप की सभी बहुत सी प्रजातियां होती है। हम इसकी बात करते हैं, मुख्य रूप से इसकी 3 जातियां होती हैं। एक तो जंगली बेर जो बहुत खट्टा होता है, इसका नाम होता है जिजीफस लेमुनेरिया। वो झाड़ी जमीन से बिल्कुल सटी हुई छुप के झुंड के रूप में मिलती है। उसके जो फल लगते हैं वो छोटे आकार के, पहले हरे होते हैं, फिर पत्ते भी उसके छोटे होते हैं नीचे की साइड। इसको देखो ना, हाँ, इसके फल जो है अभी तो छोटे इसके बेर लगते हैं। उसके भी छोटे ही लगते हैं। ये भी उसी का रूप है, जिजीफस लेमुनेरिया। उसके अलावा एक दूसरी प्रजाति होती है इसकी, झरबेर। तो झरबेर वो होता है मुख्य जो प्रचलित है, जिसका नाम जिजीफस जाजुबा के नाम से हम लैटिन भाषा में जानते हैं। तो उसका हर्ब जो है वो थोड़ा और बड़ा होता है, और उसका जो फल है वो अपने यहाँ स्थानीय जो लाल बेर छोटे छोटे मिलते हैं उनकी वनस्पत थोड़ा बड़ा होता है, और उसके गुदा भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तीसरा जो इसका फल के हिसाब से वर्गीकरण हम देखते हैं तो वो होता है पेबंदी बेर। पेबंद अपने स्थानीय रूप में बोलते हैं पेमली बेर। जो बड़े बड़े बेर होते हैं, तो वो बड़े बड़े, कई बार तो आलू से भी बड़े बड़े उसके, हाँ, इतने बड़े बेर होते हैं। उसका नाम होता है जिजीफस मोरिटाइना। उसकी झाड़ी भी काफी बड़ी होती है, वृक्षाकार उसकी झाड़ी होती है। पत्ते इसके लगभग सभी के समान संरचना के होते हैं, गोल वृत्ताकार टाइप। किसी के छोटे होते हैं, किसी के थोड़े बड़े होते हैं। स्थानीय झाड़ी के छोटे, बड़ी झाड़ी के बड़े बड़े होते पत्ते होते हैं जी। ये इसका अपने हर्ब का वर्णन हुआ। बात करते हैं इसके औषधीय प्रयोग की। मैं बेर के बारे में थोड़ा बताना चाहूँगा। इसके 2 तरह से इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं इसमें जो पाए जाते हैं, उसके हिसाब से उसके 2 तरह से अच्छा प्रयोग है इसका। एक तो स्वास्थ्यकर प्रयोग और दूसरा औषधि के रूप में। ओके, तो स्वास्थ्य प्रयोग आप पहले जो है वो बताइए। हाँ, पहले मैं आपको स्वास्थ्य प्रयोग इसके बताता हूँ। इसका जो फल है वो स्वास्थ्यकर के रूप में प्रयोग होता है। कैसे? इसके फल में विटामिन ए, बी, B1, B2, B3, B6, ये सारे तो विटामिन सी, ये सारे तो विटामिन होते हैं। मैग्नीशियम, मैग्नीज, फेरिक, आयरन, जिंक, फास्फोरस, कैल्शियम, जितने भी शरीर के लिए आवश्यक मिनरल्स हैं वो सारे मिनरल्स होते हैं। ये बात मैं कर रहा हूँ केवल इसके फल की। अच्छा, केवल बेर की बात कर रहे हैं? फल की जी, फल छोटा फल जो होता है, पका हुआ फल। जी जी। अब देखिए, ये मैंने इसके जो इंग्रेडिएंट बताए हैं उसके हिसाब से बात करें, कैल्शियम और फास्फोरस है, इसका मतलब दांत और हड्डी के लिए बहुत अच्छा बढ़िया रहेगा जी। ठीक है। विटामिन ए, सी और पोटेशियम,
ये शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। जी। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं तो सब इम्यूनोमोड्यूलेटर है, तो ये भी स्वास्थ्यकर इसका प्रयोग हुआ। तीसरा, इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट विटामिन B1, B2, B3, B6 होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट कैंसर सेल की ग्रोथ को रोकते हैं। अच्छा। तो कोई भी फल है, ज़्यादातर फल हमारे हैं उनमें ये सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। आप मैं आपको एक तथ्य बताता हूँ कि जो लोग फलाहार करते हैं, ज़्यादा फल खाते हैं, उनके एजिंग चेंजेस बहुत कम आते हैं। स्किन ये भी इसमें काम आता है। एंटी एजिंग चेंजेस भी नहीं आता जो बेर का नियमित सेवन करता है फल का। अब बात यह है कि हमारे यहाँ सेब और अनार तो बाजार में आते आते इतना महंगा होता है कि आम आदमी की पकड़ से बहुत दूर हो जाता है। ठीक है, लेकिन ये जो हमारा फल है, ये मौसमी फल है, एक मौसम में तो ये मिल ही जाता है, सबको आम आदमी के लिए उपलब्ध हो जाता मिल जाता है। और कुछ नहीं तो गाँव के रास्तों में झाड़ियों के ऊपर काफी बेरों से लदी हुई है इस समय। तो ये इसलिए इसके ऊपर मैं ज्यादा फोकस कर रहा हूँ। तो ये तो है इसके फल का स्वास्थ्यकर प्रयोग। जी। अब इसके बात करते हैं औषधीय प्रयोग। तो औषधीय प्रयोग में सभी इसके अंग जितने भी हैं, जी, जड़ से लेके फल तक, पंचांग जी, औषधियों के काम रूप में काम आता है। जी। अभी अपने फल के इंग्रेडिएंट्स की बात की थी, हाँ। एंटीऑक्सीडेंट, मिनरल्स वगैरह। इसकी जो एक्सट्रैक्ट होता है, प्लांट एक्सट्रैक्ट, उसमें भी बहुत ही फाइटोकेमिकल होते हैं। स्टेरोल, फ्लेवोनॉइड्स, फिनोल्स, टैनिन, सेपोनिन, इस तरह के काफ़ी ये इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। तो ये अपने अपने तरीके से और शरीर में कारगर होते हैं, विभिन्न रोगों पर अपना काम करते हैं। इसका फल या छाल का काढ़ा या पत्ते का कल्क मतलब समझ गए होंगे आप, कल्क चटनी रूप में, चटनी, उसको पीस के जो चटनी होती है। ये तीनों में से कोई भी एक अतिसार रोग में, क्योंकि ये स्तंभक है, हाँ, अतिसार रोग में हाँ, नियंत्रण करता है। अच्छा, अतिसार यानी दस्त लगता है उसमें। अब देखिए, यदि इसमें हम इसके फल का प्रयोग करेंगे, फल में काफ़ी मात्रा में जल भी होता है और मिनरल्स भी होते हैं, लवण होते हैं। तो यदि हम फल का इसका सेवन करेंगे तो अतिसार को तो रोकेगा, साथ में जो अतिसार के कारण कमी आई है, डिहाइड्रेशन, निर्जलीकरण, पानी की और लवणों की कमी आती है, उसकी भी पूर्ति करता है। तो इसका मतलब बेर जो है वो अतिसार यानी दस्त में लाभकारी रहता है। जी। इसके छाल का जो चूर्ण है, ठीक है, ये छाल है, हाँ, छाल उतार सकते हैं। ये छोटा चुप है, बड़ा चुप होता है तो उसकी छाल निकल जाती है। जी। तो वो स्त्रियों के जो रोग है, श्वेत पदर है, रक्त पदर है, अत्यार्तव है, जो मासिक धर्म में ज्यादा हार्मोनल जो प्रॉब्लम्स है, उनमें इसका कैसे प्रयोग किया जाए? मतलब छाल है, छाल को पीस के लेना है, हाँ, या चूर्ण बना के? छाल को पीस के चूर्ण बना लें और उसको 5 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम। किसके साथ लें? शहद के साथ या सीधा पानी के साथ ले लो। अच्छा, वो केवल उसका चूर्ण। हाँ। तो ये महिलाओं की समस्याओं में जो है, आप झाड़ी की छाल का चूर्ण जो है वो पानी के साथ या शहद के साथ 5 ग्राम मात्रा, अधिकतम 6 ग्राम, जी, 5 ग्राम की मात्रा जो है आप ले सकते हैं सुबह शाम। जी। अब इसके जैसे पत्ते हैं, पत्तों का क्वाथ काढ़ा रूप में, काढ़ा रूप में बना के, एक तो ये श्वास और काश यानी दमा और खांसी रोग में लिया जा सकता है। अच्छा, पानी में उबाल के यानी आधा पानी कर लें, एक गिलास पानी को आधा कर लें और उसको शिप कर करके पिए। हाँ जी, काढ़ा बन जाएगा। साथ ही ये मेदनाशक है। हाँ, ये मैं पूछना चाह रहा था, क्या मोटापे में भी ये लाभ करता है? मेदनाशक है। चर्बी यदि किसी के बढ़ी हुई है, उसको चर्बी को काटने का ये बहुत ही अच्छा साधन है। हमारे स्थानीय रूप में खूब होता है। हाँ। तो क्या इसके पत्तों का काढ़ा? हाँ, पत्तों का काढ़ा। अच्छा, चाय की तरह पीना है? हाँ, चाय की तरह पी लो। इसके पत्तों का जो काढ़ा है, हाँ,
उसका कुल्ला करने से मुंह के इन्फेक्शन से, अच्छा, पायरिया टाइप। पायरिया तो बाद की बात है, सबसे हाँ। पहले हम मुंह में जो छाले हो जाते छाले, हैं, ओके। मुख पाक है, जिंजिवाइटिस है, मसूड़ों में सूजन है, तो क्या इसके पत्तों को चबाने से भी वो लाभ मिलेगा? तुमको चबाने से भी ये लाभ मिलेगा, लेकिन उसके बाद में थोड़ा ये ध्यान रखना चाहिए कि पत्तों को चबा लिया, चबाने के बाद में फिर वो पत्तों का जो दांतों के चिपका हुआ पार्ट वो रह नहीं जाता रहना है, चाहिए। वो नहीं रहना चाहिए। 5 मिनट 7 मिनट बाद में फिर निवाए पानी से कुल्ला कर लेना चाहिए, अच्छी तरह से मुंह साफ करना चाहिए। जी। मुंह में दांत के पास, मसूड़े के पास यदि कोई भी चीज यदि जमा हो रहती है, हाँ। तो उसका फिर खराब इफेक्ट आता है। जी। इसके बाद हमारे प्रचलन में भी है रांग जड़, आपने रांग भी जड़ सुना का हमेशा होगा, काम रांग जड़। जी। तो प्रसूताओं के यदि प्रसव के बाद में कई बार घाव हो जाते हैं, घाव हो जाता है या श्वेत प्रदर बढ़ जाता है, समस्याएं होती हैं। योनि स्राव बढ़ जाता है, जी। तो उसमें रांग जड़ का बहुत अच्छा उपयोग है। झाड़ी की ये जो जड़ है, हाँ। जड़ की जो छाल है, छाल का काढ़ा बना करके वहां से उससे योनि प्रक्षालन या स्थानिक धावन वो एक- करने एक से, उसमें बैठ के- टब में बैठ के टब भी कर में लो बैठ के, या जी। प्रक्षालन कर लो, डूस के रूप में ले लो, जी। तो ये उसमें बहुत ही अधिक कारगर है। काम आ जाएगा। जी। तो ये कुछ लाभ आपको जो है पता चल रहे होंगे। झाड़ी के बहुत सारे उपयोग हैं। हम लोग केवल बेर के लिए ही झाड़ी को देखते हैं, लेकिन बहुत सारे उपयोग आपको छोटे छोटे प्रयोग बता रहे हैं। इनको याद रखें, आज नहीं तो कल कभी ना कभी इनकी आवश्यकता पड़ सकती है। और बहुत सारे हमारे जो पौधा मरुस्थल में बिना पानी के जीवित है, इसका मतलब है कि उसमें कुछ पावर तो है, उसमें कुछ ऐसी तत्व तो हैं जो हमारे शरीर को भी लाभ दे सकते हैं। हम भी मरुस्थल के प्राणी हैं और ये भी मरुस्थल के प्राणी हैं, तो हमारे व्याधियों में इनका प्रयोग कहीं ना कहीं है। इसीलिए वैद्य जी से हम इतनी बात कर रहे हैं। तो रांग जड़ का प्रयोग जैसे बताई दिया जी। इसके अलावा एक बेर का जैसे फल है, वो हृदय और मेध्य माना गया है। हृदय यानी हृदय के लिए हितकारी, क्योंकि अभी मैंने बताया, मैं इसीलिए आपको इसके साथ में फाइटोकेमिस्ट्री बताता हूँ। इसमें पोटेशियम होता है। पोटेशियम ये जिस फल में या किसी वनस्पति में है, तो वो हृदय के लिए लाभकारी है। मेध्य भी है। इसका एक सिमिलरिटी यदि हम करें तो इसकी जो फल है उसकी गुठलियाँ होती है। हाँ। गुठलियों का होता है जिसको ब्लूमिया कहते हैं। बसमकी रोग यानी बिना किसी कारण के खूब ज्यादा खाने की अच्छा, इच्छा होती है। खाना, हाँ, खाने की खाते बहुत- रहो, खाते हाँ, रहो। ब्लूमिया जिसको, जी। यानी उसके शुगर नहीं होती हालांकि, वो बहुत सारा खाता है, फिर भी पता नहीं चलता कहाँ गया। उसका हम ये इसको मनोरोगों के साथ जोड़ सकते हैं। एक स्ट्रेस हैंगर नाम से युवाओं में एक बीमारी चलती है, और आपने भी ये देखा होगा कि ब्लूमिया रोग है वो भी बच्चों के या युवावस्था में या एडोलसेंस में ही होता है, वृद्ध अवस्था में नहीं होता। जी। तो वो स्ट्रेस हैंगर है, वो उस भस्मक रोग का रूप है। जी। और बेर की जो फल की गुठली है उसका चूर्ण उस भस्मक रोग को नाश करने में बहुत अच्छा कारगर है। ये इसकी पुष्टि करता है कि बेर है वो मनोरोगों के लिए भी उतना ही उपयोगी है जितना शारीरिक अन्य रोगों के लिए उपयोगी है। जी। तो बहुत बढ़िया। तो ये सारी बातें आपको पत्ते से, फल से लेकर जड़ तक की सारी बातें बताई हैं। और आप अपने आसपास की वनस्पतियों के बारे में अगर कुछ और जानते भी हैं, आपके घर में दादाजी हैं, आपके पड़ोसी कोई जानकार हैं जो वनस्पतियों का प्रयोग करते हैं, जो चाहते हैं कि समाज तक उसका प्रचार प्रसार हो, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमारे चैनल से संपर्क कर सकते हैं। और ऐसी वनौषधियों को बचाने की हमारी ये मुहिम और ये 9वीं वनौषधि जो है वो हमने ली है। और इस प्रकार की बहुत सारी वनौषधियाँ जो है सैकड़ों की संख्या में है, इनकी हम आप तक परिचय आप तक पहुंचाते रहेंगे और आप तक ऐसी कुछ चीज़ें लाते रहेंगे जो आपके लिए लाभकारी होगा। तो अब मैं जो है डॉक्टर साहब को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा। डॉक्टर साहब, आपने बड़ा निजी समय में से समय निकाला है और आपने वनौषधियों के बारे में जानकारी हमें प्राप्त करवाई। और अब मैं मेरे साथी मनोज स्वामी के साथ डॉक्टर मनोज शर्मा त्रिनेत्र टीवी के लिए लेता हूँ इजाज़त। नमस्कार।